वेलकम टू नूरी, वेलकम टू अ ब्रांड न्यू एपिसोड। क्या ऑसम वेदर है, मैं क्या ही बताऊं, मैं बयां ही नहीं कर सकती। यू कैन जस्ट सी ओवर हियर, यहाँ से जो हवा आ रही है अभी, इतनी बेहतरीन हवा है। खैर आज तो प्लान है कुछ जगह जाने का, अगर बारिश सही रहा तो देयर इज़ अ चांस वी माइट गो देयर. So those who have not subscribed to my channel yet, do not forget to subscribe to my channel, like my content and share my content with your friends and family. Oh, what a weather! यही 12 महीने मिल जाए मेरे को, और क्या चाहिए। अभी सुबह से जो है बारिश जारी है, I mean कल रात से ही जारी है, काफ़ी भारी बारिश भी हुई थी यहाँ। और अभी थोड़ा जो है the weather is pretty well in terms of raining. It's not raining too much right now, which is good. तो आज एक जगह जाने का बात है। इच्छा तो है बहुत कुछ कवर करने का आज और कल में, लेकिन देखती हूँ अगर वेदर सही रहता है तो जाएंगे, अगर अदरवाइज़ अगर हल्की हल्की बारिश हुई देन वी माइट गो। जाएंगे ही, माइट नहीं जाएंगे ही। जहाँ हम जाने वाले हैं उस जगह का पता हमें एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ से मिला। वो क्या है वो मैं आपको घर लौट कर दिखाऊंगी। हाउज़ योर डेज गोइंग बुधा? Just clicking, that's all. That's what I've been doing. I'm trying to capture the monsoon. Yes. I want to do a photo मॉनसून सीरीज। ये रहा हमारा फिल्म कैमरा। कॉफी है कितना करके है? 25 दो दे दीजिए, स्ट्रॉन्ग बनाना, ठीक है? यही तो मज़ा है। देख, मॉनसून में पहाड़ों का जो स्वाद है, जो एसेंस है वो अलग है। चलते चलते एक चाय का छोटा सा जगह दिख गया, चाय कॉफ़ी का। तो सोचा कि यहाँ पे ये जो सामने मुझे व्यू दिख रहा है ना, ओह मैं क्या ही बताऊँ। जैसा कि आप देख सकते हो, यहाँ बैठ के इस ऑब्जर्वेटरी पॉइंट पे बैठकर सामने बिल्कुल क्लाउड से ढका हुआ है एंड यू हैविंग कॉफ़ी और टी। दिस इज़ लाइफ। आई मीन पैसे कमाओ, घूमने जाओ। That's it. Oh my God. What such day I'm having. Amrit. Amrita is having Amrit. So we finished our lunch at Kunga and now we are heading towards a place. थोड़ा ढूंढना पड़ेगा but देखती हूँ, अगर मिल गया तो definitely I'm gonna share it with you. और कुंगा में करीबन 2-2.5-3 साल बाद हम लोगों ने फिर से खाया, क्योंकि जब भी आओ बहुत भीड़ रहता है। 1.5 साल पहले हम लोग आए थे, आई थिंक, नहीं 2 साल पहले। तो आज खाया, मन को शांति मिला, बहुत अच्छा खाना था। And now we're heading towards our destination, which we have to find yet. Stay tuned. Budha, how was the food? It's another vlog. Who? Oh! In front of me, there's another vlogger. Anyways, how was the food? Excellent. तेरा मुंह नहीं दिख रहा भाई? Because of your umbrella. Oh, no. Oh yeah. So the taste has improved. Everything is actually better than what it was. Yeah, I really loved it. I really loved it. She over it. By the way. I overate actually. I actually overate. I She was had one whole bowl of beef curry and rice. One and entire bowl. and 2 pork momos, and the momos they are like too big. पहाड़ों में बारिश का तो यही मज़ा है, ना कोई कीचड़ ना कुछ, बस चलते रहो, छतरी ले लो बड़ा सा एंड देन गो वेयर यू वांट। 2 तरफ, मतलब जहाँ आँख जाए बस चलते रहो, एन्जॉय द रेन। और पहाड़ों में आकर मैंने यहाँ पे बहुत लोगों को देखा है, आकर होटल में बैठे रहते, निकलते नहीं बारिश में। लेकिन यही तो मज़ा है कि ये कहीं नहीं मिलेगा पहाड़ों के अलावा। लेट्स गो।
बहुत देर तक चल के हम लोग अभी दार्जिलिंग ज़ू की तरफ जो रास्ता जाता है, हम लोग अभी उसी तरफ चल रहे हैं। जहाँ हमारा डेस्टिनेशन है वो वहीं से जाएगा, इसी रास्ते से होकर जाएगा। और हम लोग याद है जब हम लोग फिल्म शूट के लिए आए थे दार्जिलिंग, उस टाइम पे जिस लोकेशन पे हम लोगों ने शूटिंग किया था वहीं से आज हम लोग जाएंगे। तो देख ही सकते हो आप मौसम कितना सुहाना सा है। लेकिन इस बारिश में खड़े हो के कहीं पे चाय कॉफ़ी पीना, जो जैसे हमने सुबह पिया था, उसका तो मज़ा ही अलग है ना? क्यों लो, व्हाट हैपन? बीच में रुक के मेरे को बुधा कहता है, इस लड़के को देखा? नहीं देखा, मैं तो अपने दर्शकों की तरफ देख रही थी, कैसे देखूं? तो ठीक है, आपसे मैं मिलती हूँ नेक्स्ट क्लिप में। मैं तो काफ़ी एक्साइटेड हूँ जहाँ हम लोग अभी पहुँचने वाले हैं, क्योंकि वो दार्जिलिंग की बहुत ही पुरानी एंड हिस्टोरिकल जगहों में से एक है। तो स्टे ट्यून्ड फॉर दैट गाइस। This place is known as the Old Cemetery of Darjeeling, which was established in 1865. The Old Cemetery is located about a mile from Darjeeling town centre on Libong Cart Road. And on a clear day, you can see the snow-capped peaks of the eastern Himalayan range, including that of Kanchenjunga. In the upper section of the Old Cemetery, you will find graves dating back to early 1840s. And there are supposed to be well over 100 graves in the Old Cemetery. The Archaeological Survey of India had declared the Old Cemetery in Darjeeling as a site of national importance. So, if you're looking for a different Darjeeling, which is gloomy, you must visit here. सामने बहुत बड़ी बड़ी मधुमक्खियाँ हैं। छतरी तो खोल लिया है। अगर वीडियो में शेक आए, स्पेयर मी, बिकॉज आई एम लिटिल स्कैर्ड मधुमक्खियों से। एक ने अगर काटा तो बस हो गया। Such a beautiful place. I'm telling you, यहाँ पे किसी की भी आवाज़ नहीं है, सिर्फ इंसेक्ट्स के अलावा। हम जहाँ से आए इस रास्ते से। So they keep it locked for obvious reasons, because a lot of things can happen over here, which I think you all can imagine. लोग कहते हैं दार्जिलिंग में ऐसा क्या है, इट्स वेरी बोरिंग। किसी भी जगह, कोई भी जगह बोरिंग नहीं होती है गाइज। तो आई थिंक मेरी यही कोशिश रहती है कि मैं भी आपको ये सारी चीज़ें शेयर करूं और आप इन सारी चीज़ों को एक्सपीरियंस करो एग्जैक्टली मेरी तरह। खैर अभी तो आप स्क्रीन पे देख रहे हो, लेकिन यहाँ जब तक नहीं आओगे ना, इतनी शांति है यहाँ। इट इज़ सो क्वाइट। And we don't even know where we are going. There is a set of stairs here. Wait. Set of stairs here. Where will it go? That's my point. What's the time? And yeah, it's unimaginable that it's 6:30 now. No, but if it's dark, then we can't go just down. We just can't go down because we don't have a torch. I think we have our phones. I think we can find an exit point up there. That's true. So naturally there is another way to go out. Go out. There has to be. This take is we're gonna take. Let's see. चलते तो हैं, देखते हैं। सब कुछ ठीक ठाक रहा तो ये वीडियो आपके पास पहुंचेगा। This is our last day in Darjeeling. Actually, I'm not scared of this darkness at all. I like it. I love it somehow, but I'm a little scared of insects. But it's okay. इस एक्सपीरियंस के लिए सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए I can go ahead with this. Just see what I'm just looking at now. We have to go up from this staircase. Is it raining? No, right? I have to close my umbrella. Oh, it's pretty heavy. Let's go. Oh my God! Just see. I know if it's too little hazy because of the cloud. यहाँ पे और एक रास्ता जाता है and we are heading towards
we're heading towards this way. Just see over there. Wait, it is so foggy. Ah, I hope you can listen to the rain. Can you? सोचो आप एक बात, यहाँ पे जो घर है, ये जो घर है, बुधा यहाँ पूछने गया, and this whole place is the old cemetery of Darjeeling. और वो लोग टेक्निकली cemetery के अंदर ही रहते हैं, बीच में. लोग कहते हैं ना भूत, डर, this and that. It's just nothing. आप जहाँ रहना आप अपना आदत बना लेते हो ना, जहाँ आपको रहने के लिए जगह मिलती है इस धरती पे, तब और ये सब दिमाग में नहीं आता कि कहाँ भूत है, कहाँ डर है, कहाँ क्या है. लोग, हम इंसान इनफैक्ट गुजारा कर ही लेते कैसे भी. बट आई थिंक वी हैव गॉट द मेन रोड. Milk coffee? Not milk coffee, black coffee. Black coffee. With sugar? With sugar. I want milk coffee. I want milk one coffee. Milk coffee, one black coffee. One black coffee. Okay, sure. बस जहाँ से हम लोग आ रहे थे वहीं पे इस गेट से हम लोग निकले. एंड देन यहाँ पे एक छोटा सा चाय का शॉप है. आई थिंक इसका नाम ही है वुडस्टॉक कॉर्नर. और ये रहा जहाँ से हम लोग आए, ये ब्लू एरिया. एंड दिस गेट यू कैन सी. हम लोग यहाँ से बाहर निकले. We tend to meet a lot of people over here in hills every time, and some of them are really interesting like you. Oh yeah. Yeah. Actually, we just roam around and make videos. Yeah. We just roam around in the hills every time we come, and Darjeeling we are coming since like so many years. Yeah. We come almost every year. Yeah. We come here almost every year. Yeah. Yes. Oh, yeah. I like also one thing, Eric Clapton. Eric Clapton. Do you play anything? Before. What? Guitar. Yeah. Okay, I'll play the guitar too. Because nowadays I'm busy, no? So many cook and food, everything, you know. That's why I can't Play anymore. play. Yeah. Sweet. What is your name, sir? Mahendra. Mahendra. Mahendra Chetri. Mahendra I'm Chetri. a Brahmin. Oh, really? Yeah. Mahendra is, you know the Nepal? Yes. Nepal? King of the name of the Mahendra. Yes. Okay. Nice to meet you. Thank you. Welcome. Thank you. So many posters you can see, right? Amazing. Amazing. Amazing in the world. Amazing. Amazing. Photo? Thank you so much. Bye. Bye. Bye, ma'am. Bye. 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 Okay. Take care. Yeah, you too. We'll come and see you the next time we come over here. Don't forget next time. We will never forget you. Yeah. यस आपको शायद कैमरा क्वालिटी में डिफरेंस दिखाई दे रहा होगा क्योंकि मेरे फ़ोन का मेमोरी सारा ख़त्म, तो मैं बुधा के फ़ोन से कर रही हूँ. और आज का वीडियो मैं यही ख़त्म करती हूँ प्यारी प्यारी बारिश के साथ. मेरे हाँ वेट वाल तो इस प्यारी प्यारी बारिश के साथ आज का वीडियो हम ख़त्म करते हैं. मैं ख़त्म करती हूँ और मेरे बाल ऑलरेडी भीग गए हाफ. पीछे से ये सारे बाल मेरे भीग गए हैं लेकिन कोई बात नहीं. ये जो समा है, ये जो माहौल है, ऑफ आई एम गोना मिस इट लाइक क्रेजी. मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में. आज जो एक्सपीरियंस किया हम दोनों ने कभी नहीं भूलेंगे. और इसीलिए शायद इसीलिए मैं कभी कभी सोचती हूँ कि शायद इसीलिए मैंने YouTube में वीडियो बनाना शुरू किया था. आई थिंक टू कैप्चर ऑल दीज, ताकि वो मेरे साथ हमेशा पूरी ज़िंदगी रहे और मैं आपसे ये सारी चीज़ें शेयर कर पाऊँ. व्हाट एल्स. अभी मैं बहुत ज़्यादा ओवरवेल्म्ड हूँ, सो आई विल गो होम एंड मैं आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में. तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए और बहुत सावधानी से रहिए. अभी चारों तरफ इतना बारिश हो रहा है, बहुत जगह का हालत ख़राब है. आई थिंक आई शुड एंड द वीडियो राइट ओवर हियर. बहुत ही हेज़ी हो जा रहा है अभी वीडियो. चलो मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में. टिल देन हैव अ नूरी नाइट एंड गिव मी अ लॉट ऑफ लव.